सो हेलो गाइस, आज हम खेलने वाले हैं यूरोपियन लग्जरी कार्स ड्राइविंग गेम्स। तो देखिए, हम इसमें कोई भी कार सिलेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए, अब हमारे पास 15 कार है, ये 24। तो देखिए, जैसे मैंने ये भी है, मैंने एक ऐसे ब्लॉग में कर रखी है। आपके पास शुरू में ऐसे ब्लॉग में आए। देखिए, मैं इसको चूज़ करता हूँ बैक। और एक और बात है, हमारे चैनल को लाइक कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। ठीक है, तो चलिए गाइस, हम इसे पेंट करने वाले हैं। ऐड आ गया, तो चलते हैं हमारे गाड़ी, स्किप कर देते हैं। तो देखिए, हमें जैसे वाइट कलर में करनी है, तो ये देखिए, और ग्लिसरीन थोड़ा कर देते हैं, इतना ठीक है। और इसकी नीचे वाली लाइट है जो, इसको भी वाइट कर देते हैं, और ये ठीक है। और यहाँ पे लिख देते हैं, तो हमने उसी को लिख दिया है। सो हम इसके अब टायरों को क्लीन करने वाले हैं। ब्लू कलर का हमें सही लगा, तो हम ग्लास पे करने वाले हैं अब। सो ये सही लगा, तो अब हम बैक चलते हैं। तो देखिए, हमारी गाड़ी कितनी मस्त लग रही है, आप देख सकते हैं। अब हम इसे एक बड़ी शॉप पे ले जाते हैं। देखिए, तो हम बैक का देखते हैं। तो ये बढ़िया लगा है। अब साइड का देखते हैं, ये सब आगे बोर्ड देखते हैं। चलिए अब बैक चलते हैं, हम प्ले करते हैं। तो हम इस घर पे प्ले कर रहे हैं। ये गेम पहले बहुत अलग थी, लेकिन अब उससे अच्छी हो चुकी है। तो आप डीजे डाउनलोड करिए और इन्जॉय करिए। मैंने एक पहले वीडियो भेजी थी जिसमें मैंने बताया था कि फ्री में आप क्रोम में गेम कैसे खेल सकते हैं। तो उसमें यार बड़ी बड़ी गेम नहीं खेल सकते, जिनसे फ्री फायर, पबजी ऐसी। इसीलिए मैंने फिर इस गेम की वीडियो बनाई। देखिए, हमारे आगे आ चुका है, हम सेटिंग में जाते हैं, ये देखते हैं।
140 पे चलने वाली है। सिटी में चलते हैं, आगे से देखते हैं। जैसे मैं बैक जा रहा हूँ, मुझे नहीं जाना बैक। और तो अब मैं दूसरी कार सेलेक्ट कर रहा हूँ। जैसे देखिए मैंने रोल्स रॉयस सेलेक्ट करी है। वाओ, तो मैं इसे सिलेक्ट करके अभी ड्राइव करके दिखाता हूँ आपको। मेरी ऐड है ना, मैंने नेट चलाया हुआ है इसलिए बार बार ऐड आ रहा है, और जो अब ये बिना नेट के चलती है फिर नहीं ऐड आएंगे। सो गाइस मैं रोल शो दिखा के फिर वीडियो को ऑफ करूँगा। सो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना जो अच्छी लगे तो। गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना।